आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करिए। मरहबा, खुशामदीद एंड वेलकम। मसाले से बनता है इसका किरदार, 7 दिन तक साथ देगा ये, होता है इतना जायकेदार। बिरयानी का जोड़ीदार, मिर्ची का सालन, आज की रेसिपी चलिए करते हैं हम अब तैयार। सबसे पहले हम ये 3 मसाले भून लेंगे। तिल, फल्ली और खोपरा, मैंने ये तीनों इक्वल क्वांटिटी में लिए हैं, 200 ग्राम्स ईच है ये। अब हम इसको ब्लेंड करेंगे। मसालों का पाउडर इस तरह बनने के बाद हम इमली का जूस भी हमारे साथ रेडी रखेंगे निकाल कर। और हरी मिर्ची हैं यहाँ पर, मैं हरी मिर्च का बना रही हूँ, लाल मिर्च का भी बनता है ये। हरी मिर्च लाल मिर्च दोनों मिक्स कर कर भी आप बना सकते हैं। अब हम हरी मिर्च और इमली के जूस के साथ ये मसालों को और अच्छा सा पेस्ट बनाएंगे इनका। अब हम ऐड करेंगे करी लीव्स, ये 10 से 12 हैं, और हरा धनिया हाफ बंच लिया है मैंने, तो हम थोड़ा सा अभी ब्लेंड के टाइम डालेंगे और थोड़ा सा हम जब सालन बनाएंगे तब ऐड करेंगे। ब्लेंड हो गया है हमारा, अच्छा सा एक पेस्ट बन गया है मसालों का। अब एक पतीले में मैं ये तेल डाल रही हूँ, ये आधा किलो यानी 500 ml तेल है। तेल गर्म होने के बाद हम ये राई दाना डालेंगे इसमें। मिर्ची के सालन में ज़्यादा तेल डलता है, मसालों का टेस्ट अच्छे से तेल में भुने जाने से ही आता है। अब मैंने डाला है ये ज़ीरा, 1 टीस्पून है ये भी। बघार करने से जैसा कि जानते हैं आप एक अच्छी सी खुशबू आती है। मेथी दाना, और अब हम डालेंगे कलौंजी, थोड़े से, ये हाफ टीस्पून है। और फिर से मैंने डाले हैं यहाँ पर करी लीव्स, एक हैंडफुल ऑफ करी लीव्स लेंगे। मीडियम साइज़ की एक प्याज हम बारीक काटेंगे। प्याज से सालन में चिकटाई आती है, और हम प्याज को भी अच्छे से फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। प्याज अच्छे से फ्राई हो चुकी है, और अब मैं ये डाली हूँ जिंजर गार्लिक पेस्ट, 2 टेबलस्पून लिया है मैंने यहाँ पर ये। और अब हम ऐड करेंगे 1 टीस्पून हल्दी पाउडर। अब हम डालेंगे हमारा मेन इंग्रेडिएंट, स्लिट की हुई हमारी सालन की मिर्ची। मिर्ची हल्का सा फ्राई होने के बाद अब हम ये मसालों वाला पेस्ट ऐड करेंगे इसमें। अब हम मीडियम फ्लेम पर मसालों को भुनाई करेंगे। मिर्चें तलकर निकाल भी लेते हैं, मैं नहीं करती हूँ ऐसा। भुनाई के साथ ही मिर्चों का भी अच्छा सा टेस्ट आते रहता है। नमक ऐड करिए एज़ पर टेस्ट। जैसा मैंने कहा है, बहुत ही हल्के से हमें भुनाई करते रहनी है। अब हम ऐड करेंगे ज़ीरा और धनिया का पाउडर, 2 टेबलस्पून है ये। हम भूनते रहेंगे मसालों को जब तक इसका तेल नहीं छूटता। 10 मिनट हो गए हैं हमें भूनते हुए, और देखिए तेल कितना अच्छे से छूट चुका है। अब हम कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, और फिर हम और इसकी 5 मिनट तक अच्छे से भुनाई करेंगे। मिर्ची का सालन गाढ़ा होता है, तो आप देख सकते हैं इतना गाढ़ा मैंने बनाया है। आपको अगर पतला चाहिए तो आप इसमें पानी ऐड कर कर पका सकते हैं। देखिए आप, अब अच्छे से भुनाई हो चुकी है और पक चुका है अब हमारा ये सालन। अब हम दम पर टमाटर डालेंगे, कट करेंगे टमाटर को हम बीच में से। ये ऑप्शनल है, अगर आपको चाहिए तो आप डाल सकते हैं। और थोड़ी सी छोटी हरी मिर्च भी डालेंगे हम दम पर। और हम साइड का जो हमारा मसाला लगा हुआ होता है, पानी से इसको इस तरह से साफ़ करेंगे, तो इससे हमारा सालन के ऊपर अच्छे से और ऑयल आएगा। अब लास्ट में हम ऐड करेंगे ये थोड़ा सा गुड़। ये गुड़ इतना कमाल दिखाएगा। मसाले वाले सालन अक्सर लोग खाने से डरते हैं, हम अगर गुड़ ऐड करेंगे तो इससे एसिडिटी नहीं होगी और बर्ब्स भी नहीं आएंगे, और डाइजेशन बहुत अच्छा होगा। अब हम टमाटर गलने के लिए लो फ्लेम पर 10 मिनट तक रखेंगे और फ्लेम ऑफ करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, रेडी टू ईट है अब चटपटा मज़ेदार मिर्ची का सालन। नो मोर हार्टबर्न बाय ईटिंग दिस सालन। इतने दावे के साथ मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि अक्सर लोगों को मसाले खाने से एसिडिटी, बर्निंग फीलिंग वगैरह होता है। मेरी ये रेसिपी से इंशाल्लाह ऐसा कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि हमने 4 स्ट्रॉन्ग फाइटर्स जो डाले हैं सालन में, मेथी दाना, कलौंजी, करी लीव्स और गुड़।
बस यही फाइटर्स इन इफ़ेक्ट से सेफ रखेंगे हमें खाने के बाद। तो बस बिस्मिल्लाह कीजिए और बिंदास होकर मिर्ची का सालन खाइए। इसलिए तो मैं कहती हूँ खाने आसान और मज़ेदार होते हैं बेस्ट। तो देखिए और बनाइए रेसिपीज़ ऑफ नाज़ियाज़ नेस्ट।